कुछ कमाल के मैजिक जिन्हें आप फर्स्ट टाइम देखोगे, और लास्ट वाला तो आप भी कर सकते हो। नंबर 1, देखो ये दोनों शॉपिंग कर रहे थे, तभी ये जादूगर आता है और लड़की के हाथ से फ्रूट को छीनकर उसे इस थैले में डाल देता है और इसे हवा में छोड़ता है तो इसमें जान आ जाता है। ये इधर उधर भागने लगता है। नंबर 2, देखो जादूगर एक संतरे को लेता है और उसमें इस छोटे से नल को लगा देता है, फिर इसे ऑन करता है तो इसमें से संतरे का जूस निकलता है जो दिखने में बहुत अच्छा लगता है। नंबर 3, देखो लड़की बहुत सारे ताश के पत्ते को लेती है और उसे अपने कैप में डाल देती है, फिर जादू करती है तो ये सारे ताश के पत्ते हवा में उड़ते हैं और इस कपड़े में चिपक जाते हैं जो दिखने में बहुत अमेजिंग लगता है। नंबर 4, देखो अगर आप इस तरह वीडियो में लाइक करके और सब्सक्राइब करके रिमिक्स वाले बटन पर जाओगे और यूज दिस साउंड पर 3 सेकंड तक दबाकर रखोगे तो आप देखोगे कि कमाल का मैजिक होगा।